अस्सलाम वालेकुम सर। सर आप उम्मीद है आप सब खरीद से होंगे। सर आपके पास सऊदीया की मशहूर मरूफ कंपनी के लिए प्लम्बर और एसी टेक्नीशियन की जो रिक्वायरमेंट आई है उसकी डिटेल शेयर कर दें। हाँ जी, सऊदी अरेबिया के मशहूर मरूफ शिरका अदवाल खलील के लिए रिसेंटली हमारे पास अदवाल खलील की फ्रेश ड्राइवर्स और ऑपरेटर्स की डिमांड जो है वो चल रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग गए हैं, बहुत प्यारा शिप है, बहुत मज़ेदार समझ लें इसका सेटअप है, ठीक है। और उसके लिए इस टाइम हमारे पास प्लम्बर्स की रिक्वायरमेंट है और हैवी एसी टेक्नीशियन की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। हैवी एसी टेक्नीशियन और प्लम्बर्स की जो रिक्वायरमेंट है, एसी टेक्नीशियन हैवी एचवी एसी टेक्नीशियन वो अफराद चाहिए जो चिलर्स वगैरह पे पैकेज पे यूनिट पे काम करना जानते हैं, ठीक है। प्रॉपर इंस्टॉलेशन रिपेयरिंग जानते हैं, वो तमाम लड़के जिनके पास डिप्लोमे हैं, डिप्लोमे नहीं है तो तजर्बा है पाकिस्तान का, गल्फ का तजर्बा है, वो अफराद में अप्लाई कर सकते हैं। 8 घंटे ड्यूटी की सैलरी जो कंपनी दे रही है आपको वो 1300 है, 11 जमा 200, ठीक है। और प्लम्बर की भी सैलरी इसी तरह 11 जमा 200 है, 8 घंटे ड्यूटी की, ठीक। तो वो तमाम अफराद जो इसमें अप्लाई करना चाहते हैं फौरी तौर पर अपने डॉक्यूमेंट व्हाट्सएप करें, ठीक है। अपनी डिटेल्स व्हाट्सएप करें, अपने काम करते हुए की वीडियो, एसी रिपेयर मेंटेनेंस करते हुए की वीडियो, चिलर रिपेयर मेंटेनेंस करते हुए की वीडियो फौरी तौर पे व्हाट्सएप करें, ठीक है। हम कंपनी को आपके डॉक्यूमेंट से सेंड करेंगे, फौरी तौर पे सिलेक्शन है और फौरी रवानगी है। बहुत बड़ा शिप है, बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। और जैसा कि आपको पहले भी बताया, रिसेंटली भी हमने इसका काम किया और बहुत सक्सेसफुल अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट्स हैं। बहुत शुक्रिया।